अच्छा सा जॉब दिला देंगे, तुमको पैसे भी ज्यादा मिलेगा। मैं इसी चक्कर में आ गई वहां से, लेकिन अंकल लाकर मुझे यहाँ पे बेच दिए। मुझे बाद में पता चला। और इतना कुछ हो गया, तुमने किसी से बोला नहीं और भागे नहीं यहाँ से? भागने की कोशिश तो करते। अरे मैं भागने की भी कोशिश की थी, पर तो ये ऐसे तुम टेंशन मत लो, चाय देकर आएंगे। सबसे पहले हम बैक वाला कैमरा है, एक गेट है उसके पीछे, उधर से हम चुपचाप निकल जाएंगे, ठीक है? कोई नहीं देखेगा, तुम नहीं देखेगा, तुम मत बताना किसी को। मैं हूँ ना तुम्हारे साथ, मैं तुम्हारी स्पेशल। सो गाइस वीडियो स्टार्ट చేసే ముందు అయితే ఒక లైక్ కొట్టండి. అండ్ వన్ మోర్ థింగ్ ఏంటంటే, మీకు ఒకవేళ ఆన్లైన్ లో మనీ ఎర్న్ చేయాలనుకుంటే మాత్రం మనీక్స్ ఇస్ ఎ కరెక్ట్ ప్లాట్ఫామ్ గైస్. ముందుగా చెప్తున్నా అంటే ఇది ఇంటర్నేషనల్ లైసెన్స్ వన్ థింగ్. అండ్ దీంట్లో ఏంటంటే సీజనల్ గా మనకి బోనస్లు కూడా ఇస్తూ ఉంటారు. సో దీంట్లో డిఫరెంట్ టైప్ ఆఫ్ స్పోర్ట్స్ ఉంటుంది, క్రికెట్, వాలీబాల్, ఫుట్బాల్, కబడ్డీ ఎక్సెట్రా, చాలా స్పోర్ట్స్ ఉంటుంది. సో మీ ఫేవరెట్ స్పోర్ట్స్ పైన ప్రిడిక్ట్ చేసి మనీ గెలుచుకోవచ్చు. ఫర్ ఎగ్జాంపుల్ మొన్న ఇండియా వర్సెస్ సౌత్ ఆఫ్రికా మ్యాచెస్ జరిగినాయి. సో ఎవరెక్కువ రన్స్ కొట్టారు, ఎవరెక్కువ వికెట్స్ తీసుకున్నారు, ఏ టీం గెలుస్తారు, అట్లా ప్రిడిక్షన్ కరెక్ట్ ఉంటే మాత్రం మనకి మనీ దొరుకుతుంది. చాలా జెన్యున్ గైస్. అండ్ 24/7 కస్టమర్ సపోర్ట్ కూడా ఉంటుంది దీంట్లో. అండ్ దీంట్లో స్పెషాలిటీ ఏంటంటే, లైక్ డిపాజిట్ అండ్ విత్డ్రాల్లో మనం లోకల్ పేమెంట్ త్రూగా చేసుకోవచ్చు, లైక్ ఫోన్పే, పేటిఎం ఆర్ బ్యాంక్ త్రూగా మనం ట్రాన్స్ఫర్ చేసుకోవచ్చు. అండ్ నా ప్రోమో కోడ్ యూజ్ చేశారనుకోండి, ఇక్కడ కనబడుతుంది కదా, మనకి 42,000 రూపీస్ వస్తుంది. సో గైజ్ నా ప్రోమో కోడ్ Vinay777 యూజ్ చేశారనుకోండి, ఫస్ట్ డిపాజిట్ పైన మనకి 42,000 రూపీస్ దొరుకుతుంది. సో ఇంకా లేట్ ఎందుకు, కామెంట్లో ఇంకా నేను డిస్క్రిప్షన్లో లింక్ పెట్టాను, ఈ వీడియో తర్వాత చెక్అవుట్ చేయండి. ఎవరైతే అమ్మాయిని మేము లోపల పంపించామో ఆ అమ్మాయికి మేము ముందుగానే చెప్పాము ఏంటంటే, రాత్రి టైంలో మేమైతే బయటే ఉంటాము, నువ్వు ఎలాగైనా ఆ అమ్మాయిని బయటకు తీసుకురావాలని మేము ముందుగానే చెప్పాము. రాత్రి 2:30 అదే బిల్డింగ్ ఉండటం మేమైతే వెయిట్ చేస్తున్నాము. టైం వచ్చేసి అరౌండ్ 2:30 అవుతుంది. సో మేము వెయిట్ చేస్తూ ఉన్నాము. అండ్ ఇక్కడ రోడ్ పైన అయితే ఎవ్వరు లేరు, కానీ చలి మాత్రం చంపేస్తుంది. ఫస్ట్ ఫ్లోర్, ఫస్ట్ ఫ్లోర్ నుంచి గోడ మీదకి వచ్చిన వాడ, గోడ ఉందా, గోడ మీద నుంచి ఇటు వచ్చిన అక్కడ అక్కడ ఉంది చూడు, డోర్ వేసి ఉన్నది అక్కడ నుంచి. ఓకే. ఆమె అరౌండ్ 3:00 బాల్కనీ నుంచి బయటకు వచ్చింది. ఆమె బయటకు వచ్చి మేము ఉన్నామా లేదని కన్ఫర్మేషన్ చేసుకుంది. మేము ఉండడంతో ఆమె అయితే వెళ్ళి లీలావతిని అయితే లేపుతుంది. లీలావతికి ముందుగానే ఈ అమ్మాయి ఎందుకోసం వచ్చిందని చెప్పింది. क्या बोल रही हैं, जाओ ना आप इधर, देखो लीला। अरे मुझे सोने दो, जल्दी निकलो वहाँ के कैसे। లీలావతి బ్యాగ్ ఇంకా ఈ అమ్మాయికి సంబంధించిన బ్యాగ్ ముందుగానే సర్దేసి పెట్టింది. లీలావతి లేవడంతో ఆమె అయితే తీసుకెళ్ళడానికి రెడీ అయిపోయింది. कैसे चलना, इधर से इधर जाएंगे, इधर से नीचे हो जाएंगे, कैसे इधर से इधर से इधर से किसी और को भी बुला रखी क्या, वो मेरे साथ ही है। तुम उतरो సక్సెస్ఫుల్గా అమ్మాయిని అయితే బాల్కనీ నుండి అయితే కిందికి పంపిస్తున్నామే. ఈ అమ్మాయి చిన్న కెమెరాలో రికార్డ్ చేయడంతో పాటు మన వాళ్ళు కూడా కింద నుంచి కెమెరాతో రికార్డ్ చేస్తున్నారు. ఇప్పుడు మీరు చూసిన విజువల్స్ వచ్చేసి మన వాళ్ళు ఆమె కిందికి వస్తున్నప్పుడు తీస్తున్న విజువల్స్. మన వాళ్ళతో అమ్మాయిని తీసుకొని బయటకు వచ్చేసారు. వచ్చిన వెంటనే ఆర్డర్ అయితే చేశారు. మన వాళ్ళ కోసం వాళ్ళు ఏదైతే హోటల్ బుక్ చేశారో అక్కడికైతే వెళ్తున్నారు.
వస్తున్నారా గోపాల? కొండ బిహారీ క్యా దేఖ్? अरे तू बाहर नहीं निकल सकती थी क्या गोपाला? करो सुना छोड़ रहा गोपाला, तुम्हें सोचना चाहिए था कि फैमिली के बारे में क्या है क्या नहीं, मतलब थोड़ी सी लड़ाई की तुम भाग गई वहां से हैं। सॉरी अब हमें क्या करना, अपनी फैमिली को देखना ना कैसे क्या होगा, कितनी प्रॉब्लम है वो। अब होने से कुछ नहीं होगा, तुम्हें निकाला हूं चला। देखो ये कितनी दूर से आए हैं, इनको देखो ठीक से। अरे मार, तेरे को मार दिले तो क्या करते थे? तू भाग के नहीं आ सकती थी क्या? वहां पे कैसा पहुंची है तू? अरे अल्लाह डैडी को फोन नहीं कर दिया तेरे पेरेंट्स पे। अरे पाप बिचारी तेरे लिए उसका लाइफ रिस्क में लगाई है वो। अरे कुछ बोलना अंदर, वहां क्या क्या हुआ तेरे साथ? बहुत कुछ हुआ, मैं कैसे बताऊं। अरे बहुत कुछ हुआ बोल रहा अंदर, अंदर बहुत कुछ हुआ। क्या क्या हुआ सर? हम ला रहे हैं, आपकी बेटी मिल गई सर, आपकी बेटी मिल गई सर। हम आ रहे हैं, होटल का ले रहे हो मुझे पैसे के लिए कर रही क्या ये पूरा? फिर मुझे गलती से कंप्लेंट करने नहीं आती क्या? क्या भागने नहीं आता वहाँ से? इतनी नन्ही बच्ची तो हो नहीं, मैं भागने के लिए। तुमने इतना बड़ा बड़ा काम कर लिया, उस चीज का भी नहीं सोचा बिल्कुल भी? इतनी छोटी हो तो वहाँ को देखो पहले। कोशिश की थी लेकिन पर एक अंकल ने मुझे वहाँ पे लिया के फंसा दिया और मुझे बेच दिया। तुमने ऐसी रोड पे चलते हुए किसी अनजान पर्सन पे विश्वास कर लिया है? अरे यार तुझे एड्स ऑफ पे यार, तू इतना बड़ी रिस्क लेके इसको लेके आए ना, इसके लिए तो एड्स ऑफ पे। तुम पता मैं कितनी प्रॉब्लम में थी, मैं कहाँ से खुद के कैसे कर कर लाई मम्मी की शक्ल देख के, ठीक है? और पहली बात तो भैया ने मेरे को बहुत आया, पैसे दिए 1,00,000 रुपए दिए हैं इनको, तब जाके ये काम करे हैं। तुम लोग कैसे कर रहे हैं यार पैसे के लिए? अभी छोड़ दो, क्यों रो रही है? बोलिए आप लोग प्लीज, मैं पहले ठीक है आ गया, लोकेशन आ गया। हां ये है लोकेशन, जाओ जाओ गले लगा लो। रुक जाओ, आराम से अभी लगा रहे हैं। मिल गए मम्मी पापा, कहीं नहीं जाएंगे तुम्हारे। मिल गई है, मिल गई है। कुछ मत क्यों ना बताया, हमने सबको बता दिया। आप उतरिए अंकल जी आप बात करना, क्या प्रॉब्लम? शांत हो क्या? कभी नहीं लगा 6 महीने तक हमारे दिल पर क्या बीती? ये इतनी बड़ी गलती करती है, ऊपर लेके जाओ, ऊपर पूछो ऊपर लेके जाओ। कहां रही? ठीक है अभी रूम में, तो रूम में तो छोड़ो, देख रहा है रूम में लेके जाओ। यहां पे मत सही, आप ऊपर अंकल जी आप। सो गाइस फाइनली इतनी दुर्किंद भाई मिल गया भाई, उन लोगों का नहीं एक्शन लेना है पुलिस लोग, आप क्या करते समझ? पागल है क्या तू? देव दो तीन मार। अरे अभी आई थी बहुत तकलीफ से, तू फिर अभी ए करण मुड़े मारता गोपाल रंडू मुड़ताल के का छह महीने हो गए तेरे को, छह महीने से हमने तेरा कितना इंतजार करा है। सॉरी पापा, पता हमने खाना तक नहीं खाते थे हम, दो तीन तीन दिन तक। कुछ बताइए कि कहाँ थे, कहाँ है, कुछ बताओ। एक मिनट अभी ऐसा है होटल में, घर पे जाके बात करना अपना, जो पूछना घर पे जाके मैं एक्शन लूंगा ना। देख यहाँ बैठ और हमें बता, यहाँ बैठ। ఏమేం జరుగురా అక్కడ, ఏమేం జరిగింది అడుగు, బతావ జో తుమారే సాథ అందర్ క్యా గయా, ఉదర్ క్యా హువా, తు కైసే గయి, పూరా క్యో రోకా, ఉన్హోనే క్యో నీ ఆనే దియా, క్యా కారణ థా? సర్ ఆప్ సీరియస్ యాక్షన్ లేనా పడేగా, దేఖో ప్లీజ్, మై జౌంగా, బరో నా,
करो आप वीडियो शूट करो। आपकी बेटी आपको पता है इतना वो आप कोई नहीं, आप कंफर्टेबली बताओ क्या हुआ क्या हुआ। सॉरी मम्मी मुझे माफ कर दीजिए। बोलेगी भी कुछ बताएगी भी मम्मी आपसे मैं कैसे बताऊं। अरे रो नंबर डाल की बारे में नहीं होगा नाटक क्या कर रही क्या बोलने के लिए। मम्मी के सामने नहीं बोली की क्या? बाद में भी तो पता ही चलेगा मम्मी को। आंटी हम आपको बताते ना जब आपको। आंटी आप थोड़ा बाहर वेट करो ठीक है, ये बता देंगे हम आपको बुला लेंगे। प्रॉपर इनको सब कुछ बता देना आप कैसे कैसे आए यहाँ पे ठीक है, क्या क्या होता था यहाँ पे, ये पूरे सारे सर है ठीक है। मैं रिकॉर्डिंग करूँ तुम्हारी बात को? रिकॉर्डिंग कर दो सर। चलो बताओ आपको, झूठ नहीं होना चाहिए, जो हुआ है वो ही बताना है ठीक है। मैम वो ना मेरे मम्मी से लड़ाई हुआ था घर पे, तो इसी गुस्से से मैं घर से निकल गई। फिर मैं गाड़ी में बैठ के फिर एक स्टेशन पे बैठ के मैं रो रही थी, तो फिर एक अंकल मेरे को मिले थे ठीक है। उनको लगा मैं अकेली हूँ, मैं सच में अकेली थी, तो बोले ना तुम्हारा हेल्प करेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगा तेरे को। मैंने बोला ठीक है अंकल, मैं उन्हीं के भरोसे उनके साथ में चली गई। बोले ना तुमको अच्छे से जब दिला देंगे वहीं पे अपना कमाना खाना जो भी करना है करना, लेकिन टेंशन किसी चीज के भी मत लेना। एक चीज आपने सोची कि किसी अनजान बंदे पे आप विश्वास कैसे कर लोगे, घर से पहले आप लड़ाई करके निकले हो। ये अंकल को जानते हो तुम? नहीं। तो फिर विश्वास करने वाली दुनिया है यहाँ पे ये बताओ। अरे मुझे नहीं पता था ना, कोई नहीं कोई सब मेरे साथ कुछ गलत करेंगे, मेरे को लगा अच्छे है इसलिए मैं उनके साथ चली गई। चलो आगे बताओ। अच्छा अंदर गए फिर? फिर वो मेरे को लेके गए ना, मतलब मेरे को तो बोले उसे यहाँ पे अच्छा सा जॉब मिलेगा तेरे को ओपी से, यहीं पे तुमको काम करना। अंकल छोड़ के चले गए तुमको? हाँ वहाँ पे ले आकर मेरे को रख दिए, तो मेरे को लगा चलो ओपी से एक दो लड़की भी थी वहाँ पे, तो मेरे को लगा ये सब काम और भी लड़कियाँ थी ऑलरेडी पहले से वहाँ। हाँ वहाँ पे और भी लड़की थी, तो इसलिए मैं वहाँ पे बोले ठीक है तुम यहीं पे रहो और मैं अभी आ रहा हूँ। फिर वो गए फिर आए नहीं दोबारा। तो फिर तुम्हारे साथ क्या हुआ फिर अंदर? तो फिर मेरे को अंदर से मैं फिर बोली अंकल तो आए नहीं, तो फिर मैं जा रही हूँ, तो फिर मेरे को जो उसमें का सेट था वो मेरे को आने नहीं दे रहा था, तो फिर मैं तो रोने लगी। काम क्या था, सेट ने आपको रोक लिया था? हाँ तो वही तो मैं रोने लगी थी, तो फिर बोला वो तुमको बेच दिया है 1,00,000 में। अच्छा वो अंकल ने आपको बेच दिया था वहाँ पे? हाँ, तो फिर वहाँ पे ना कुछ वो कस्टमर आते थे और कस्टमर किस टाइप के, लड़कियां या लड़के? नहीं नहीं लड़के आते थे लड़कियों के लिए। अच्छा हाँ वहाँ पे मतलब वो क्या मतलब बोलते हैं जिस्म का धंधा होता था वहाँ पे? हाँ धंधा वाला आते थे। कोठा था क्या वो? हाँ कोठा ही था, तो वहीं पे वो सब लड़कियों को पास जाते थे। अच्छा हाँ तो सब हैंडल करना पड़ता था। तो मुझे एक बात बता, तू उनके साथ सोई है? सच बताओ जो हुआ है वो सच बताना पड़ेगा। और भी लड़कियां जो आप कितना ही झूठ बोलोगी आप ये बताओ। मैं सच बोल रही हूँ, अभी तक आप किसी के साथ भी नहीं सोए हो? फिर और कैसे लगाएंगे, 6 महीने से कैसे थी वो? नहीं मेरे को वो झूठ बोल रही है यार। वहाँ पे तुम्हें नशा वशा तो नहीं करवाते थे? नहीं इंजेक्शन नहीं दिया? नहीं। तो और भी लड़कियां करती थी लोग? नहीं और भी लड़कियां के साथ मतलब देखा आपने करते हुए? हाँ वो मेरे को सपोर्ट करती थी। अच्छा अच्छा हाँ। तो मतलब आपको कोई चूज करा कस्टमर, फिर उसके बाद दूसरा लड़की बदल दिया? हाँ फिर मैं जाती थी पर वो लड़की चेंज हो जाती थी। कस्टमर लड़ाई भी नहीं करता था, मतलब लड़की बदल गई है ये है। अब देखो पागल तो बनाओ मत, तुम जो सीरियस है वो अभी बोल दो। तुम शर्मा क्यों रहे हो? शर्मा नहीं मैं, छोड़ दो आपके बारे में बोलने का छोड़ दो। तो उधर कैसा चलता लड़कियों उधर कैसा आते है, तो क्यों किडनैप करते नहीं तो भेज देते नहीं तो उसका नहीं दिल... वो और लड़कियां तो वो अपने मर्जी से करती है पैसे के लिए। अच्छा कमीशन टाइम को देते हैं उन लोगा? हाँ वो हम बस मेरे को ही जबरदस्ती वहाँ पे किया गया था, क्योंकि मैं जाके वहाँ पे फंस गई थी ना, मेरे को वो इच्छा नहीं कर रहा था काम। तू बाहर आने के लिए तेरे को फोन नहीं था क्या?
नहीं मेरे पास फोन ओन कुछ भी नहीं था सर। मार पिटाई होती थी क्या? हाँ मैं एक बार भागने की भी कोशिश की थी लेकिन मेरे को फिर बांध दिए थे। अच्छा। हाँ बांध कर बहुत। डेली कितने कस्टमर आते थे? डेली तो 10-5 आ ही जाते थे। नेता भी आता वहाँ पे? नहीं मेरे को कैसे पहचान होगा कौन नेता है कौन क्या है। नहीं वहाँ तो आते रहते हैं कोठी में। तुम्हारा तो ऐसे ही कोठा बहुत जाना माना है वहाँ पे तो। मैं मुझे कैसे पता चलेगा मैं तो अंदर रहती थी ना। गोपाल वाले कहीं पेमेंट इसको बाकी पेमेंट देना पड़ेगा। बाकी पेमेंट वगैरह मैं अभी करता हूँ। अभी कर दो। अभी 15-20 मिनट में पेमेंट आपको पहुँच जाएगी। मैं ऑनलाइन कर देता हूँ आपको। और तू ये नाटक के करी ना छोड़ दो अंकल नेक्स्ट टाइम ऐसा गए तो। घर में जाके फिर मारने का ये बोलने का वो बोलने का कुछ तो इन्हों बोल रही थी क्या क्या हुआ उसके साथ पूरा हमारा भाष है तो उन्होंने बहुत तकलीफ में है तो अभी से ठीक हो जाएगा पूरा तो आप మన కొన వాళ్ళు ఇస్తా అన్న అమౌంట్ తెచ్చేసారు నెక్స్ట్ మన వాళ్ళు అయితే అక్కడ నుంచి హైదరాబాద్ రిటర్న్ అయిపోయారు